हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपके साथ कुलदीप सिंह और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल। आपका हार्दिक स्वागत, अभिनंदन करता हूं। सबसे पहले तो गाइज़ आपको हैप्पी होली और दुआ करते हैं कि इस होली के पावन अवसर पर आपके घर, परिवार और आपके निजी जीवन में ढेरों सारी खुशियां आए। आप जो है होली को ज़रूर मनाएं, लेकिन आपको पता है कि हमें गवर्नमेंट के कोविड-19 के जो इंस्ट्रक्शंस है, क्योंकि ये कोविड का फिर से प्रकोप बढ़ने वाला है, तो उनको फॉलो करें। और एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल की पूरी टीम की ओर से आपको तहे दिल से हैप्पी होली होली की ढेर ढेर शुभकामनाएं। और उम्मीद करते हैं कि आपका आने वाला वर्ष जो है, आने वाला जो समय है वो आपके लिए मंगलदायक हो। अगर आप प्रिपरेशन करें तो आपका जल्दी ही सिलेक्शन हो जाए। तो गाइज आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश JOIT एग्जाम 2021 जो कंडक्ट किया गया था HPSCC हमीरपुर के द्वारा 21 मार्च 2021 को, अर्थात एक हफ्ते पहले। गाइज इसका पोस्ट कोड था 817। ये जो कट ऑफ है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसमें हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ। आप ऐसा समझ लीजिए कि यही फाइनल कट ऑफ है। अगर आपके इतने नंबर है जो हम आपको बताने वाले हैं, बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाली है। अगर आप इतने नंबर लाते हो तो आपका ऐसा मानो कि आपका ज़रूर टाइपिंग टेस्ट के लिए कॉल लेटर आएगा। इसके साथ ही गाइज इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ, आपको क्या है कि जैसे ही आपका सिलेक्शन अगर हो जाता है टाइपिंग टेस्ट में, हम तो खैर दुआ करते हैं ईश्वर से कि आपका जल्दी ही जो है ज़रूर टाइपिंग टेस्ट के लिए आपका सिलेक्शन हो। गाइज़ आपको मैं बता दूं कि अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपका जो है टाइपिंग टेस्ट होगा। अगर आप टाइपिंग टेस्ट में भी पास होते हैं तो उसके बाद आपकी 15 नंबर की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होती है। इस चीज़ का बहुत सारे छात्रों को पता नहीं होता है और उस कारण से उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। गाइज़ मैं आपको बता दूं कि 15 नंबर सिलेक्शन में क्या होता है कि आपसे कुछ सर्टिफिकेट्स मांगे जाते हैं कि आप डिफरेंट काइंड ऑफ सर्टिफिकेट्स में अगर आप एलिजिबिलिटी होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका लैंडलेस है, बैकवर्ड एरिया होता है, इस तरह से बहुत सारे होते हैं। आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन होती है, अगर आप सिंगल चाइल्ड है, ऑर्फन है, इस तरह से बहुत सारे। अगर आपके पेरेंट्स में कोई भी नहीं है तो नॉन एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट बनता है। तो इसके बहुत सारे नंबर जुड़ते हैं। अगर आप NSS NCC भारत स्काउट एंड गाइड में रहे हैं तो इस तरह की गाइज बहुत सारी चीज़ें होती है। तो क्या है कि अगर आप सच में सीरियस कैंडिडेट रहे होंगे जो ये एग्ज़ाम था, तो आप डेफिनेटली जो है टाइपिंग टेस्ट है उसको ईजिली क्लियर कर लेंगे। अगर आप, मैं फिर से बोलूँ, अगर आप सीरियस कैंडिडेट रहे होंगे तो गाइज़ उसके बाद आपकी 15 नंबर की डॉक्यूमेंटेशन होनी है। उसके लिए आपका डॉक्यूमेंट अभी से ही तैयार कर लेंगे, क्योंकि आपको बहुत इजीली होगा। क्योंकि बहुत सारे छात्र गाइज़ वहाँ पे बार होते हैं, क्योंकि वहाँ पे 0.5 का भी डिफरेंस चला जाता है, 0.1 0.5 0.2 इस तरह एक नंबर भी वहाँ पे गाइज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो आप अभी से ही उसका डॉक्यूमेंट लें। अब क्वेश्चन उठता है कि आप वहाँ से आप कैसे देखेंगे हमने कौन कौन से डॉक्यूमेंट बनाने हैं, कहाँ से बनाने हैं। तो उसके लिए क्या करना है गाइज़, आपको इस वीडियो को जैसे ही खत्म होता है वहाँ पे आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा क्राइटेरिया फॉर 15 नंबर्स। क्या दिखेगा? क्राइटेरिया फॉर 15 नंबर्स HPSCC हमीरपुर। आपको उस वीडियो को प्ले करना है। आपको 10 से 15 मिनट के बीच की वीडियो, आपको उसको पूरा वॉच करना है। अगर आप उसको पूरा वॉच करेंगे, आपका कोई भी क्वेश्चन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के ऊपर नहीं रहेगा, क्योंकि हमें पूरा बताया कि कैसा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस है। चलिए गाइस शुरू करते हैं आज की वीडियो को। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो ये कट ऑफ है जिसकी हम डिस्कस करने वाले हैं, ये 100% एग्जैक्ट, एक्यूरेट और बिल्कुल ब्रीफ कट ऑफ है। क्योंकि बहुत सारे साथी हमारी टीम में ऐसे जिन्होंने ये पेपर दिया था तो उन्होंने फील भी किया है कि कैसे ये एग्ज़ाम था। आप सभी जानते हैं कि जो एग्ज़ाम है कैटेगरी। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की वीडियो को। गाइज इस वीडियो में हम प्रीवियस कट ऑफ जो है पोस्ट कोड 556 है उसको भी डिस्कस करेंगे, ताकि आपको पूरा एनालिसिस हो जाए कि क्या वाकई इतनी कट ऑफ रहने वाली है। क्योंकि हम उसमें सीट्स जो है कितनी कट ऑफ रही है और इस बार कितनी सीट्स है और इस बार कितनी कट ऑफ रहेगी, ये चीज़ें भी देखने वाले हैं। तो सबसे पहले आप यहाँ पे जनरल है, अगर आपको क्लियरली विजिबल हो तो जनरल अनरिजर्व के लिए पिछला जो था पोस्ट कोड 556 है उसमें टोटल जो 525 सीट्स थी और जो कट ऑफ गई थी गाइज वो 41 गई थी। जबकि इस बार जो है जनरल अनरिजर्व कैटेगरी के लिए 701 सीट्स है, बहुत ही ज़्यादा है, 225 सीट्स ज़्यादा है। तो इस पर आप देख सकते हैं कि जो कट ऑफ है गाइज वो 40 जाने वाली है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है गाइज, क्योंकि जो 40 है या 40, 38, 39 उनको भी कॉल लेटर आ सकता है। लेकिन क्योंकि आप जानते हैं कि लगभग 2 लाख जो छात्र है उनने ये एग्ज़ाम दिया है, तो 2 लाख में से जो है इसमें से कितने बुलाए जाएंगे ये भी आपको पता होना चाहिए। मैं उसको बता दूं जल्दी। क्योंकि गाइज 1868 जो है इतनी सीट से आपको पता है, एक सीट्स के लिए वो 10 जो एस्पिरेंट्स हैं उनको कॉल लेटर भेजेंगे। तो लगभग आप मान के चले कि 18,068 समथिंग जो है लगभग 19,000 जो छात्र है, 19,000 जो हमारे साथी है, 19,000 जो स्टूडेंट्स हैं उनको कॉल लेटर आएगा। तो आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि 19,000 में से क्या आपका नंबर एक्सपेक्टेड कट ऑफ में लगेगा। तो आपको ये ध्यान रखना है। और उसके बाद मैंने अभी पहले बताया कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जो 15 नंबर है उसके लिए आपको हमारी वीडियो वॉच करनी है, ताकि आपको पता लगे कि डॉक्यूमेंट कौन कौन से आपने बनाने हैं और आप वहाँ से क्लियरली विजिबल हो। क्योंकि आपको पता है कि जो टाइपिंग टेस्ट है उसका आपको कोई नंबर नहीं मिलेगा, आपको सिंपली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में ही नंबर लगेगा। तो आपको सारे डॉक्यूमेंट बनाने हैं अगर आप एलिजिबल होते हैं। तो उसकी कंप्लीट वीडियो आपको इस वीडियो के लास्ट में जैसे ही खत्म होगी वीडियो वहाँ पे जाके आपको मिल जाएगी।
तो गाइज बढ़ते हैं नेक्स्ट वीडियो को। नेक्स्ट है जनरल ईडब्ल्यूएस, जो पहले बीपीएल हुआ करती थी। और कुछ एक साथी मैं यहाँ पे बता दूं जो ईडब्ल्यूएस और बीपीएल में भी कंफ्यूज होते तो उनको भी उस वीडियो में बिल्कुल क्लियर किया गया, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की लास्ट में भी वीडियो आने वाली है, मतलब स्क्रीन जैसे ही खत्म होती है वीडियो वहाँ पर ईडब्ल्यूएस और बीपीएल का क्या है, अगर आप इसमें भी कन्फ्यूजन होते तो आप इस कन्फ्यूजन में अपनी दूर कर सकते हो। गाइज जो 556 वाला कोड था उसमें 119 थी, सॉरी 109 थी, आप यहाँ पे देख सकते हो जो सीट्स थी टोटल, उसमें जो कट ऑफ है 38 गई थी, जबकि इस बार भी 38 ही जाने की उम्मीद है, क्योंकि जो इस बार जो सीट्स है वो 261 है, ज़्यादा सीट्स है और जो स्टूडेंट्स है बहुत है। और गाइस ये भी आपको मैं बताने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि जो एग्ज़ाम था HPJO IT का वो बहुत ही ज़्यादा टफ था, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। इसमें से जो BCA MCA या PGDCA अर्थात जिसने कंप्यूटर जो कोर्स किए हैं वही छात्र जो ज़्यादा इसमें एलिजिबल होंगे। जो कोई कॉमन साथी थे जो मतलब डिफरेंट काइंड्स ऑफ एग्जामिनेशन की प्रेपरेशन करते हैं, वो इनमें से उनके कम ही नंबर बनेंगे, ऐसे 40 के आसपास ही बनेंगे। इसलिए ही तो हम भी, और आपने देखा होगी वेरियस जो यूट्यूब में चैनल्स है वो भी 40 के आसपास ही एक्सपेक्टेड कट ऑफ को ले रहे हैं, क्योंकि गाइस क्योंकि बहुत सारे जो छात्र हैं, एक तो इसमें सीट्स बहुत ज़्यादा है, तो मतलब बहुत सारे जो कॉल लेटर आएंगे, लगभग 19,000 के आसपास जो है आने वाले हैं कॉल लेटर। तो मतलब बहुत सारे लोग इसमें ऐसे थे जो कंप्यूटर के क्षेत्र में ज़्यादा अध्ययन नहीं कर रहे हैं, तो इसमें इतनी ही एक्सपेक्टेड रहने की ज़रूरत है। हालांकि मैं आपको बता दूं गाइज, ऐसा नहीं है कि अगर 40 कट ऑफ है तो कहीं उनके जो 61 नंबर भी बन रहे, 51 नंबर भी बन रहे, ये भी आपको ध्यान रखना है। साथ ही कहीं उनकी बहुत अच्छी मेरिट बन रही है जो कंप्यूटर के क्षेत्र में। तो आपको क्या करना है गाइज, मैं फिर से बताऊँ, जो 15 नंबर की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है आप वहाँ से नंबर ले सकते हो, ये आपको ध्यान रखना है। कौन कौन सर्टिफिकेट है आप वो अभी बना लेने, ताकि कट ऑफ के बाद जो आपका कंप्यूटर टाइपिंग का प्रोसेस है वहाँ पे आप क्लियर कर लेंगे, क्योंकि आप सीरियस कैंडिडेट हो। उसके बाद आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाओगे, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इसके बाद गाइज हम देखेंगे कि जो जनरल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर है उसमें 15 सीट्स थी पिछली बार, और उसमें 35 गई थी मेरिट, और इस बार जो है 24 सीट है, तो आपको थोड़ी सी ज़्यादा है, तो आपको 33 इसमें मेरिट देखने को मिलेगी। 33 34 इतनी लो इसमें रहने वाली है। तो गाइज एक बार और बहुत सारे जो छात्र है जैसे वो कमेंट सेक्शन में पूछ लेते हैं कि इसकी कितनी रहने वाली है, जैसे जनरल वार्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर की पूछ ली, तो गाइज उसके लिए क्या आपको वीडियो को यार पूरा वॉच किया करो, क्योंकि हम ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि आप क्वेश्चन मत पूछा करो। क्वेश्चन पूछना, अगर आप पूछते हैं तो हमारे साथ इंटरेक्ट हो रहे हैं, हमें बहुत खुशी होती है। लेकिन यार आप वही क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो जिसका हमने आपके साथ डिस्कस कर लिया होता है, तो उसे थोड़ा बैड फील होता है। तो आई होप कि आप थोड़ा अंडरस्टैंड करें। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट, जो SC अनरिजर्व है। SC अनरिजर्व में गाइज आपको मैं बता दूं कि 207 सीटें थी पिछली बार, जिसमें 38 मेरिट लगी थी, जबकि अब की बार 353 सीट्स है, बहुत ज़्यादा सीट्स है। आप देख सकते हैं लगभग 150 के आसपास ज़्यादा सीट्स है। इस बार जो 38 इसमें जाने वाली है, जबकि SC BPL के लिए 39 पिछली बार गई थी, जबकि इस बार 36 जाने वाली है। SC में आप बर्ड ऑफ फ्रीडम फाइटर देखते हैं, इसमें 7 सीटें लगभग कोई भी कैंडिडेट पिछली बार नहीं मिला था, जबकि इस बार 13 सीटें और इसमें 32 जाने की उम्मीद है, 32 33। गाइज बहुत ही लो मेरिट जाने की इस बार उम्मीद की जा रही है, क्योंकि आपको पता है कि एक कैंडिडेट के लिए 10 को बुलाया जाएगा, तो बहुत ऑब्वियस है कि उसमें बाहर भी बहुत सारे जो छात्र हैं वो बाहर हो जाएंगे। तो उसके बाद अगर आपका सिलेक्शन होता है गाइज, वो 15 नंबर की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, वो मैं फिर से बता दूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप फाइनली जो है ऐसा नहीं चाहते ना कि आपका सिर्फ आगे टाइपिंग में जाए या DB में जाए, आप तो यही चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो। तो गाइज सिलेक्शन जो आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा सकती है, आपको ध्यान रखना है। तो इसके साथ ही गाइज जो OBC है, OBC अनरिजर्व जो है 170 सीटें थी पिछली बार, जिसमें 36 का नंबर मेरिट गई थी, जबकि इस बार जो 37 गई थी। इसके साथ ही गाइज जो OBC BPL है, OBC BPL में 39 गई थी, जबकि इस बार 35 जाएगी। गाइज जो ये पिछले साल के ये फाइनल कट ऑफ है, जबकि इस बार हम डिस्कस कर रहे हैं 85 में से कर रहे हैं। तो इसमें आप कन्फ्यूज़ नहीं होना है, क्योंकि गैज मैं आपको फिर से बता दूं, जो 100 और 85 में से कट ऑफ होती है, इसमें सिर्फ 3 से 4 नंबर का डिफरेंस होता है। क्योंकि जो अगर मान लो अभी हम जो कट ऑफ की बात कर रहे हैं 35 में से कर रहे हैं, जैसे कोई जनरल के लिए हमने 40 बोला, तो जो फाइनल कट ऑफ आएगी विद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वो 43 या 44 के आसपास ही रहने वाली है। क्योंकि जो 85 और 100 में से डिफरेंस होता है वो 3 से 4 नंबर का ही है, मतलब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपसे 3 से 4 नंबर का जो एवरेज, क्योंकि कईयों के 10-12 नंबर भी बन जाते हैं डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में, किसी के 2-3 बनते हैं 15 नंबर से, लेकिन जो एवरेज गाइज 3 से 4 नंबर का ही इसमें बनता है। तो इसलिए ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो इसके साथ ही हम यहाँ नीचे ST अनरिजर्व की बात करें, ST अनरिजर्व में पिछली बार 35 सीट्स थी, इसमें से 42 इसमें कट ऑफ गई थी, जबकि इस बार जो 70 सीट्स थी आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिसमें से कट ऑफ जो है 39 जाने वाली है। गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, आपने देखा होगा जितने भी जनरल को छोड़ के और कैटेगरी है उनमें जो है 35-36 के आसपास हमने की है, लेकिन जो ST है ST में जो है 39 की है। ऐसा क्यों किया गया? क्योंकि जो गाइज पिछला
पोस्ट कोड 556 वाला आईटी का एग्जाम था, आप यहाँ पे देख सकते हो, उसमें पिछली बार भी हाईएस्ट गई थी 42। ये इतनी हाईएस्ट गई थी गाइस क्योंकि जनरल की जो आप पिछली बार देख सकते हो 41 थी, जबकि एसटी अनरिजर्व की 42 थी। आप मुझे बताने की कोई जरूरत नहीं, आप खुद समझदार हो कि एसटी में इतनी ज़्यादा क्यों गई थी। और आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि इस बार तो एसटी में सीट्स है, सीट्स भी बहुत ज़्यादा है, 70 सीट्स है, अर्थात इसकी दुगनी है। तो आप ये आइडिया लगा सकते हो कि इस बार भी जनरल से ज़्यादा सीट ये इसकी जा सकती है। एसटी जो बीपीएल है, एसटी बीपीएल में जो है 11 सीट्स थी, जो जिसमें से 38 कट ऑफ गई थी, जबकि इस बार जो है 18 है। 18 में से कितनी जाएगी ये आपको यहाँ पे अपने स्क्रीन पे दिख रहा है, 39 इसमें भी जाने की उम्मीद है, 38 39 इसमें जाने की उम्मीद है। तो गाइज ये थी आज की वीडियो और आज का इंपॉर्टेंट कट ऑफ। मैं एक बार फिर से बता दूँ, अगर आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए हमारी वीडियो नहीं देखी तो उसको आप जल्दी देख ले, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सही है, जो 15 नंबर की है वही आपका सिलेक्शन दिलाएंगी। तो आई होप गाइज आपको हमारी वीडियो पसंद आई, अगर अच्छी लगी और आपको हमारा एफर्ट अच्छा लगा तो प्लीज़ यार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि अगर आप नए विजिटर हो, अगर आप चैनल सब्सक्राइब करें तब ही आपको इस तरह की नई यूजफुल वीडियो मिलती रहेगी। एक बार फिर से गाइज चैनल अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया तो एक बार फिर से आपको हैप्पी लोहरी, भगवान आपको जितनी भी आपकी मनोकामना वो पूरी हो, और आपका जो पर्सनल जीवन है अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपको जल्दी ही सिलेक्शन मिले, ऐसी ही दुआ ईश्वर से करते हैं। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।